तो हेलो दोस्तों, नमस्कार। तो कैसे हैं आप सभी? तो आप सभी ठीक होंगे। तो आज मैं भाई पेड़ के ऊपर ब्लॉग बना रहा हूँ। तो मैं बताता हूँ इस पेड़ के बारे में आज तुमको। भाई ये है जो ये पेड़ है ना, ये जिस पेड़ पे मैं चढ़ा हूँ, तो बचपन में मैं इस पे चढ़ा करता था। तो बचपन में इसमें बड़ा दन चढ़ जाता था भाई। अभी मैं इसमें 15-16 साल बाद चढ़ा, तो मैं इतना ऊपर आया तो मेरे को चक्कर आ रहे हैं भाई नीचे देख के। अब सोच रहा हूँ नीचे कैसे उतरूँगा। तो भाई बचपन में ना मैं इस पेड़ पर बहुत खेला करता था। तो काफ़ी टाइम हो गया, 15-16 साल हो गए। तो उसके बाद मैं आज ही इस पेड़ पर चढ़ रहा हूँ। तो भाई ये पेड़ ना बहुत मतलब फ़ायदेमंद भी है। जैसे कि किसी की मोच वोच आ जाती है, गुम चोट लग जाती है, अगर इसका दूध लगा दो ना तो भाई 2 मिनट में इंसान सही हो जाता है। ये देखो, ये है ये पेड़, ये देखो इसमें फल भी लगे हैं। और इसका नाम क्या बताऊँ? अमर तिमला। भाई अमर है ये, मेरे नाना जी के पापा के टाइम से है ये, यानी कि 100-200 साल पुराना पेड़ है। और आज हम इतने बड़े हो गए हैं, 24-25 साल के हम भी हो गए हैं, तो हम भी देख रहे हैं इसको। तो भाई पेड़ में अभी तक कुछ नहीं हुआ है, एकदम रमारम जमाजम है। तो बचपन में ना मैं इसमें खेलने आया करता था, जैसे कि स्कूल से आया तो इधर खेल लिया करता था बढ़िया इस पेड़ में। इधर उधर बच्चे लोग बहुत सारे खेलते थे। तो मैंने सोचा क्यों ना आज इस पेड़ पे चढ़ा जाए, बचपन की यादें वापस लाई जाए। तो भाई चढ़ा, तो यहाँ देखा इतना ऊपर आके मेरी तो ऐसी तैसी हालत डाउन हो गई भाई। नीचे देख के चक्कर आ रहे हैं। ये देख सकते हो नीचे कितना खतरनाक है ये। नीचे खेत है, नीचे वो भी है सिसोण, क्या बोलते हैं इसको, जो भी बोलते हैं, हमारे वहाँ इसको सिसोणी बोलते हैं। तो भाई वो भी है। तो भाई साहब, इस पेड़ के इतने फ़ायदे भी हैं। अगर कहीं गुमचोट उमचोट लग जाए तो इसका दूध निकाल के वहाँ पे लगा दो। ये ऐसे इसमें दराती से मारते हैं, इसमें दूध निकलता है। मतलब कहीं पे भी मार लो, किसी भी टहनी में, तो इसमें से दूध निकलता है। तो भाई इसको हम मतलब जहाँ गुमचोट लगी हो या मोच हो जाए हो तो वहाँ पे लगाएं, तो 2-3 दिन में भाई एकदम झक्कास हो जाता है बंदा, मतलब ठीक हो जाता है। तो भाई बहुत साल बाद इस पेड़ में चढ़ा, अच्छा लगा इस पेड़ में चढ़ के। तो मैंने सोचा क्यों ना एक ब्लॉग शूट कर लूँ छोटा सा। तो भाई लोगों, अब मेरी तो हालत ख़राब हो रही है, तो मैं जा रहा हूँ नीचे। तो मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में, तब तक के लिए बाय बाय।